देखिए पहले तो किसी भी तरह का कोई टेक्निकल बैरियर नहीं होना चाहिए, नो प्राइस बैरियर्स, फ्रीली अवेलेबल होना चाहिए, ओपन मतलब ये कोई लाइसेंस फी नहीं, कोई पे पर व्यू नहीं होना चाहिए, एज एज यू लीगल परमिशन बैरियर एज पॉसिबल लाइक कॉपीराइट एंड लाइसेंसिंग थिंग्स फॉर द एंड यूजर, जो कि एंड यूजर है उसके लिए किसी तरह की कॉपीराइट का कोई इश्यू ना हो उसको प्रेफर करने के। ओपन मतलब ये फ्री हो, इजीली एक्सेसिबल हो, किसी तरह का टेक्निकल बैरियर ना हो, किसी तरह प्राइस का बैरियर ना हो, दैट वी मीन दैट इट इज ए ओपन थिंग, ओपन बैरियर के लिए, ओपन विदाउट नो बैरियर, आइदर देयर इज नो कॉस्ट एंड नो अदर थिंग्स इन्वॉल्व। व्हाट इज द फ्री मींस? ओपन की बात की हमने कहा फ्री, फ्री मतलब क्या? नथिंग कम फ्री, द फ्रीडम टू स्टडी एंड अप्लाई द इंफॉर्मेशन, फर्स्ट थिंग, द फ्रीडम टू रीडिस्ट्रीब्यूट द कॉपीज, द फ्रीडम टू डिस्ट्रीब्यूट मॉडिफाइड वर्जन्स, बट नॉट ऑल ओईआर। ऐसा नहीं है कि ओईआर सारे के सारे फ्री होते हैं, सब में कुछ ना कुछ कंडीशन होती हैं, इनके भी ओपन लाइसेंस होते हैं, जैसे कॉपीराइट है ना, कॉपीराइट का एक अलग, दैट कॉपीराइट हैज बीन मूव्ड फ्रॉम कॉपीराइट मूवमेंट टू द कॉपी लेफ्ट मूवमेंट, उसे बोलते हैं कॉपी लेफ्ट, दैट वी कॉल कॉपी लेफ्ट। ओईआर कॉमन्स हैज कम, क्रिएटिव कॉमन्स हैव कम विद दैट थिंग, दैट लाइसेंसिंग विच वी विल बी डिस्कसिंग सून, दैट व्हाट आर द कंडीशंस वी आर टॉकिंग अबाउट, कंडीशन में भी एट्रीब्यूशन सीसी, यू मस्ट रिफर और गिव द एट्रीब्यूट, द सोर्स मस्ट बी एट्रीब्यूटेड, सीसी कंडीशन शेयर अलाइक, इफ इट इज रिटन दैट सीसी एसे, यू शुड शेयर अलाइक द थिंग्स फ्रॉम द सोर्स इटसेल्फ, नॉन कमर्शियल, नो मॉडिफाइड, दीज मे बी द कंडीशन विच आर विच गिव द फ्रीडम टू एक्सेस, कॉपी, यूज, अडेप्ट एंड शेयर, these things you can do, you can copy it, you can, these are 5 hours which we will, I will be discussing in our next lecture, that next lecture. So this is about, so open link, we will be moving to the licenses, or how many licenses are there? As I, well, if you go to the copyright thing, copyright, you are having the copyright thing, you cannot use it. You cannot give your students in a social platform openly. Even the ResearchGate, I think our ResearchGate se waqif honge. ResearchGate bhi ek sabse OER ka platform hai, Open Educational Resources ka, RG. Kahi logon ke profile honge. Usme bhi ResearchGate ko notice mila hai, kahi companies se, ka publisher se, that they have got the notices that the members should withdraw, to remove that copyright material. आपने अपने सारे पेपर जो कॉपीराइट पब्लिशर का था, कई लोगों ने उसमें डाल दिए, वो हटाने पड़े, क्योंकि कॉपीराइट पब्लिशर का है, आपका कंटेंट है लेकिन पब्लिशर का कॉपीराइट। So now before moving to the license, we'll moving who is involved, who uses it, what to develop as OER, why to share, why institutes or teachers be involved, and what is required for OER. So, international agencies, you say UNESCO, Organization of Economic Cooperation of Development, CUL, that is Commonwealth of Learning, WHO, national agencies, or international platforms, other platforms like MIT, US ke universities, National OER Repositories in India, various OER repositories are there, I will be discussing it later, SEMCA, this Commonwealth of Learning का ही part है, Center for Educational Media, Center for Asia, MHRD, Government of India is another giving the platform, online platforms like YouTube, your OER platform, Wikipedia, OER Commons, Creative Commons, edX, Moodle, Google Scholar, these are the online platforms which I will be detailing it later. Now who uses OER? Students within institutions, students external to institutions, self-learner, teacher, professors, and academics here. Now what to develop as OER? Jaise ki maine kaha, course structure resources like MIT, full distance course modules can be developed, course modules or seminars can be given, learning objects like images, video, audio, open textbook and journals. Anything
जो भी आप पढ़ाते हैं भाई क्लास में, कुछ भी चीज छोटी से छोटी चाहे बड़ी से बड़ी, दैट कैन बी डेवलप्ड और मॉड्यूलेटेड इनटू द फॉर्म ऑफ ओयर। बंदिश मत रखिए, ये मत सोचिए ये ओयर है कि वो नहीं है, ओयर है, इट डजंट मैटर। आपका मकसद मैंने कहा कम्युनिकेशन है, दैट इज इफेक्टिव कम्युनिकेशन इज आवर मोटिव, इट डजंट मैटर। कम्युनिकेशन पे याद आता है कि वन पर्सन, मैं भी आप ही की जगह से बैठा हुआ था उस समय एक वर्कशॉप में, सितंबर में ओ ई आर पे वर्कशॉप हो रही थी, देन आई हैड सम डेटा। सो प्रोफेसर आर श्रीनिवास वर टेलिंग अस इन एन इंसिडेंट दैट इन महाराष्ट्र, ही वाज सेइंग दैट आई वेंट महाराष्ट्र, देन सम मराठी स्टूडेंट्स किड्स टोल्ड हिम कि सर हमको हमारे सर इंग्लिश ग्रामर मराठी में बड़ा अच्छा समझाते हैं जी। सो व्हाट भाई, मुद्दा क्या है, समझने से है ना। हम 200 साल से गुलामी करते रहे और इंग्लिश अभी भी मानक है हमारे लिए, सॉरी टू से, यू नो वेरी डेवलप्ड इकोनॉमिक कंट्रीज जर्मनी, जापान, रसिया, सो मेनी कंट्रीज आर एग्जांपल वेयर एवरी एजुकेशन इज इन देयर ओन लैंग्वेज। और हमारे में आधा बच्चा तो वैसे ही परेशान है भैया, आधा तो इंग्लिश से मरा मरा है। आप एग्री करेंगे चीज, आई हैव बीन टॉट इन दी टीपीएस, आई यूज्ड टू से, लाइक कई लोग बोलते मैं डीपीएस से हूं, मैं कॉन्वेंट हूं, आई यूज्ड टू से टीपीएस कि टाट पट्टी स्कूल, फिर रोज टाट पट्टी क्रॉल करना, झाड़ू मारना। कम पढ़े, बहुत पढ़े बात नहीं कह रहा हूं मैं, हम लोग पढ़े हैं ऐसा कुछ वो कोई बात नहीं, बट इंग्लिश इज नॉट ए प्रॉब्लम, इट्स अ मेंटल बैरियर ओनली। अब वो भी हम लोग डालते हैं, अभी तो दो लाइन ढंग से नहीं लिख सकता बोलते हैं हम लोग, खुद बोलते हैं बच्चों, वो मेंटल बैरियर है, वो ग्रोथ को रोक रहा है हमारी, उसकी सोचने और समझने की शक्ति को रोक रहा है। यू नो हर चीज उल्टी है, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द फॉरेन लैंग्वेज, एनी फॉरेन लैंग्वेज, अगर बच्चा क्या करता है सबसे पहले लैंग्वेज कैसे सीखता है, सबसे पहले बच्चा सुनता है। आपका छोटा बच्चा, आपको याद करें, छोटा बच्चा पहले सुनता है, फिर बोलता है, फिर लिखता है, ऐसा हमारी मदर टंग में होता है। इंग्लिश में क्या होता है, एग्जैक्टली इसका उल्टा, जो नेचर से उल्टी चीज चलेगी भैया तो समझ में कैसे आएगी, वो आपकी आपकी मतलब यू कैन से इट इज इट कैन एंटर इनटू योर सबकॉन्शियस माइंड, वो आपको सहजता नहीं दे पाएगी। वो हमारे सिस्टम का पार्ट हो सकता है, लेकिन वो मेंटल बैरियर अगर बच्चे का हटा देंगे आप, उसे कहेंगे कि बेटा मुद्दा समझने से है, चीजों को समझने से है, आप यू प्रेजेंट इट इन मोर एंड मोर पिक्टोरियल फॉर्म डिपिक्शन, इफ यू हैव अ लैंग्वेज प्रॉब्लम ओके split it into the simple sentences, do it, present it pictorially, refer the things again and again, होता क्या lecture हम एक बार देते हैं चले जाते हैं, बच्चा भी सोचता क्या, बच्चे के लिए तो कहानी खत्म हो गई, रेडियो जैसा हो जाता है कि एक बार बोल के चला गया दोबारा नहीं बजेगा। ओयर आपको अपॉर्चुनिटी देता है उन बच्चों के लिए जो आपके पूछ नहीं पाए, जो आपका 80% बच्चा है। महाराज ये ध्यान रखे, मैं कहता हूँ वो 10% बच्चा तो कोई भी अगर आप नहीं भी पढ़ाओगे भाई तब भी पढ़ लेगा, वो जिसको आप अपना असेट मानते हैं, सॉरी टू से असेट वो है, अगर उन 80% के साथ आप कुछ कर पाए उनके लिए करना है तो तब हमें इन चीजों की जरूरत है। दे आर द दोज आर द गैजेट्स इन बाय विच वी कैन ट्रिगर द थिंग्स, उनके लिए थोड़ा सा सोचे हम, उनका दोष नहीं है कि वो मत, क्योंकि उसके बाद में क्या होता है ना, बच्चा करते करते कहते छोड़ मेरी समझने तो आने, पहली हथियार डाल चुका होता है वो, लास्ट लास्ट में ऐसा होता है कि वो फिर वो समझने का फिर कबाट बंद करके बैठा रहता है क्लास, बिकॉज हमने पहले तो उसे रोका, फिर उसे समझने से रोका, फिर उसे कहा कि तू रह नहीं दे, अब तू बैठ जा, तू रहने दे, दैट काइंड ऑफ थिंग। तो वो बच्चा फ्रस्ट्रेट होता रहता है। अगर मैं ओपन एजुकेशन रिसोर्सेज में उस चीज को लेके आऊंगा तो बच्चा 40 बार उसको देखेगा और नहीं समझ में आया पॉज करके देखेगा यहां पर क्या था, दैट हेजिटेशन विल कम आउट, दैट इज द पर्पस, यू नो नो व्हाट टू डेवलप एज ओयर, व्हाटएवर यू नो व्हिच इज फैक्चुअली करेक्ट कैन बी डेवलप्ड एज ओयर, इट शुड बी फैक्चुअली करेक्ट, सॉरी टू से, इट शुड नॉट बी योर ओन ओपिनियन ऑन ओन थॉट्स, मे बी ओन थॉट्स इन सम सब्जेक्ट्स, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज इट makes sense. Now why? Again, that reason to adapt an OER to address a particular teaching style or learning style, it is called blended learning, you know, teaching pedagogy. I am not a student of education, I am of purely of sciences, but being a multidisciplinary student, I have done pharmacy, I am postgraduate in pharmacy as well as postgraduate in management. I have done MBA from IGNU, that has been a hurricane task as you can understand. I'm PhD in chemistry, PhD in pharmacy, 2 PhDs, and postdoc in different subjects. So that multidisciplinary approach, I learned the things. You know,
सो टीचिंग स्टाइल्स में डिफर, टीचिंग पैडागॉजी में डिफर हो सकता है। आप क्या करें किसी चीज को, अगर मैं डायरेक्ट ऐसे समझा रहा हूँ, अगर मैं उसको थोड़ा विजुअली भी समझा दूंगा कि भैया ये चीज ऐसी होती है, रोटरी वैक्यूम इनहिबिटर, केमिस्ट्री के कितने लोग हैं जान सकता हूँ, कोई केमिस्ट्री का, साइंसेस का एक दो लोग, चले कोई बात, कोई भी चीज है, कोई इंस्ट्रूमेंट ऐसे फॉर एग्जाम्पल, मैंने उसको उस बच्चे ने देखा ही नहीं, हो सकता है पीएचडी करते करते तक भी ना देखे, तो क्यों ना मैं उसको उसकी वर्चुअल कंडीशन में जो चलता हुआ दिखा के उसका एक वीडियो कहीं से यूट्यूब से ढूंढूं, रात को जब मैं फुर्सत में बैठा हूँ, थोड़े से पहले मैंने ढूंढा, वो लिंक लिया और प्रेजेंटर है तो वहां दे दिया, नहीं तो शेयर कर दिया, देख लो भाई ऐसे काम कर। जब बच्चा देख लेगा ना उसकी फंक्शनिंग को, तो उसकी ग्रैस्पिंग अच्छी होगी, तो समझेगा उसको अच्छा। दैट सिंपल थिंग्स यू कैन डू, यू नो, यू कैन, यू जस्ट नीड टू शेयर द लिंक्स, बच्चा उसे जरूर खोलेगा। इट इज माई एक्सपीरियंस, आई यूज टू अडैप्ट दैट थिंग इन माई पीजी स्टूडेंट्स, दैट आई यूज टू बिफोर गोइंग टू द क्लास, व्हेन गोइंग टू द बैक I used to scroll the YouTube videos and whatever is relevant, I just share the videos even in the late night in my WhatsApp group of PG students. So whenever I'm coming for my lecture, they come prepared. Little bit they know better. At least that background is clear. So for a different discipline, for a different learning environment, diverse needs, cultural preference, specific pedagogical needs, and school or district standardized curriculum, we can do that thing. Why to share? Technological and economic drivers. Increased broadband availability we are having. Increased hard drive capacity, as I have told, capacity we are having. Choti si pen drive mein kai TB hum hai, do do TB ka aapka hard disk leke hum log ghoomte hain. Rise of technologies to create, distribute and share the content. Provision of simple software tools. Simple simple cheeze hai jiske liye programming karni padti thi, aaj wo applications mein aate hain. Simple applications hai. बहुत चीज इजी है हमारी, हम कभी उसे ट्राई नहीं करते, आप ट्राई करके देखिए तो सही, इट वुड बी वेरी वेरी इजी। कई चीजें जो हम जो रेफरेंसिंग करते हैं, कई लोग अच्छे पेपर्स लिखते हैं, रेफरेंस करने में वो कहते हैं यार पेपर तो हम लिख देंगे, रेफरेंस करना सबसे टफ काम है, एक जगह से रिजेक्ट हो गया तो बोला रेफरेंस आई हैव टू चेंज, देन इट विल टेक 4-5 days। जेंटलमैन, इट नीड्स जस्ट ए क्लिक इफ यू नो द एक्सेल, इफ यू नो द कंप्यूटर, उसको आप रेफरेंसिंग को सीखे सही, बहुत जल्दी चेंज हो जाती है फॉर्मेटिंग, हॉवर्ड से वैंकूवर, वैंकूवर से उसमें एक क्लिक के साथ चेंज हो जाती है, लर्न कीजिए देखिए सही। डिक्रीज कॉस्ट एंड इंक्रीज क्वालिटी ऑफ कंज्यूमर टेक्नोलॉजीज डिवाइसेस फॉर ऑडियो फोटो एंड वीडियोस। सोशल ड्राइवर्स टू एक्सपेंड एक्सेस टू लर्निंग फॉर एवरीवन। भाई लर्निंग क्यों, द्रोणाचार्य क्यों अर्जुन को ही पढ़ाएंगे, सबको पढ़ा सकते हैं। दिस इज कॉल्ड एक्सेस इक्विटी and quality, three cardinal principles of education policy. हमारी education policy के three cardinal principles, सबको access होनी चाहिए बराबर के साथ and with quality. Quality can't be compromised. To promote lifelong learning for both the individual and the government, to bridge the gap between non-formal, informal and formal learning. भाई मैं आज कुछ और पढ़ना चाहता हूँ तो age barrier क्यों हो? Open education resources से पढ़ लो, certificate होना ना होना is a different issue. उसके लिए भी प्रावधान किया गया है। Why institute should be involved? जहाँ पर कहानी आपकी नैक वाली आ गई, पीजी कॉलेज वाले ध्यान दें। Sharing college, sharing knowledge is in line with academic traditions and a good thing to do. Educational institutes should leverage taxpayers money. मैंने कहा taxpayers money पे institutes चलते हैं। तो share क्यों नहीं होना चाहिए उनका knowledge? It should come. अगर आप DST से project करते होंगे, DST project DST में बाध्यता है। You should publish the papers. At least one of the papers should be in National Journal. Which should be free. ताकि भाई डीएसटी ने पैसा दिया, पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया, आप छपा आप यूएस के जर्नल में रहे हो, वो भी कॉपीराइट अपना नहीं है, अपना आप भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते हो, तो भैया आपने तो गवर्नमेंट का पैसा उसको दे दिया, यूएस गवर्नमेंट को दे दिया, फायदा क्या? तो दैट वो जो है उसको पे करना होगा, वापस करना होगा उस चीज को इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन। दैट्स व्हाई वी नीड दैट थिंग। क्वालिटी कैन बी इंप्रूव्ड एंड द कॉस्ट ऑफ कंटेंट डेवलपमेंट रिड्यूस बाय शेयरिंग एंड रीयूजिंग। जैसे हम शेयर करते हैं ना, रीयूज करते हैं, चीज जो है क्वालिटी बढ़ती है। इट्स गुड फॉर द इंस्टीट्यूशन पब्लिक रिलेशन। देखा होगा आपने NIRF रैंकिंग होती है हमारी, है ना, नेशनल लेवल पे। टाइम्स हायर एजुकेशन सर्वे है इंटरनेशनल लेवल पे। पब्लिकेशन और OER रिपोजिटरी बहुत काउंट करते हैं। न्यू कॉस्ट रिकवरी मॉडल्स, ग्रोइंग कॉम्पिटिशन, शेयरिंग स्पीड्स अप, न्यू लर्निंग रिसोर्सेज, स्टिमुलेट इंटरनल एनवायरमेंट, इनोवेशन एंड रीयूज। यू नो NAC की जहां तक मैं बात कर रहा था, NAC नीड्स अ थिंग that you should focus on novel teaching pedagogy methods. They have the different points on that. You can develop your own repository. आपको कहा गया है कि आप अपनी हर एक कॉलेज की अपनी वेबसाइट तो होनी ही चाहिए, ठीक है।
वेबसाइट आप बनाते हैं तो वेबसाइट में कम से कम, देखिए मैं साल भर चीजें पढ़ाता हूँ, आप होता क्या हमारी आदत थी यार, वो नोट्स कहाँ गए, पिछली बार वाले वहां रखे थे, इसी ड्रॉर में तो रखे थे, अरे भाई ड्रॉर गूगल में, आपके पास गूगल ड्राइव है, यू पुट इट इन दैट ड्रॉर, गूगल ड्राइव में रखिए ना उस चीज को, और कुछ नहीं है, आप नहीं कर सकते स्कैन, पहले तो स्कैन कर दीजिए उस डॉक्यूमेंट को अगर आपके पास है, स्कैन करके फोल्डर बनाइए, गूगल ड्राइव में रखिए, टॉपिक वाइज रखिए, जो टॉपिक है वो शेयर कर दीजिए बच्चों के साथ, उसका लिंक शेयर कर दीजिए, कांट वी डू दैट, और उस रिपोजिटरी को क्यों ना कॉलेज वाइज बना ले, भैया ये केमिस्ट्री का फोल्डर है, वो फोल्डर ओपन होगा सबके, किसी को जब चाहिए वो वहां से ले लेगा, थर्ड ईयर का स्टूडेंट है उसे फर्स्ट ईयर का कोई टॉपिक एक्सेस करना है तो उस फोल्डर में जाएगा, फर्स्ट ईयर में जाएगा, आप ऐसा करके देखिए ये मेरी स्कूल की रिपोजिटरी, यू कैन से दैट इट इज अवर टीचिंग पेडागॉजी, सिंपल, कुछ पैसा नहीं लगना साहब इसके लिए, हर चीज के लिए पैसा नहीं चाहिए होता, हर चीज के लिए फंड्स की जरूरत नहीं होती, सिंपल जीमेल आईडी चाहिए, गूगल ड्राइव में मेरे ख्याल से 15-25 GB हो देता है ना, और उसमें भी जो बड़े बड़े रिसोर्सेज हैं उसको लोड मत कीजिए, उसकी भी लिंक डालिए भाई, कहीं किसी और में उसका लिंक डाल दीजिए, वहां पर एक पेज में लिंक डाल दीजिए, बाय दैट वे सिंपली यू कैन डू द वंडर्स, आप देखेंगे वो एक्सेस होना शुरू होगा, बच्चों को जो चीज पढ़ानी है वो एक बना दिए, भाई ये इस क्लास का फोल्डर है, वो फोल्डर शेयर हो जाए, वो पीजी कॉलेज आपकी अपनी वेबसाइट में स्क्रॉल में डाल दीजिए, दैट बाय दैट वे यू कैन जस्ट डू द वंडर्स फॉर योर नैक, सिंपल, व्हाई टीचर्स रिसर्चर्स बी इन्वॉल्वड, obviously motivation, altruistic motivation of sharing, personal non-monetary gain like publicity, free sharing can be good for economic or commercial reasons as a way of getting publicity, reaching the market more quickly, gaining the first mover advantage, जैसे कि कहा गया कि भाई अगर आप अच्छा पढ़ाते हैं तो क्यों आप अपने ही क्लास को अपने कॉलेज को पढ़ाएंगे, भाई मेरी भी पोस्टिंग इस पीजी कॉलेज में हुई है, आप क्या ये नहीं चाहेंगे कि आप इस सब्जेक्ट को इतने सालों से पढ़ा रहे हैं तो आपका देश के किसी और कोने में बैठा हुआ बच्चा भी आपको पढ़े, आपको सीखे, बाय दैट वे आप उसको लर्न करने का जो लर्निंग एनवायरनमेंट है वो ओपन कीजिए ना, उसको आप फोल्डर में अपने को ओपन करते हैं, अपनी शेयरिंग करते हैं अपने प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक में ही हम डालते हैं, हमारे देखा होगा आपने प्लस टू के लेवल्स के कई टीचर जो है बड़े अच्छे अच्छे सिंपल फॉर्मूलाज ऑफ ग्रामर दे पुट इनटू द दैट सोशल मीडिया और हम उसे शेयर करते हैं, हायर एजुकेशन में कोई नहीं करता है, देखा होगा अपने इंग्लिश ग्रामर की टिप्स आती हैं, इसकी टिप्स आती हैं, टीचर्स डू दैट थिंग, कांट वी डू दैट सिंपली, सो आप कुछ मत कीजिए, मकसद मैंने कहा मकसद बच्चे तक पहुंचाना है ना, आप जितना सिंपल अपने हाथ से लिखिए, स्कैन कीजिए, पुट इट इन योर फेसबुक वॉल मेंट फॉर योर स्टूडेंट्स, आप एक फेसबुक वॉल बना लीजिए अपने अपने कॉलेज के लिए या एक अपने सब्जेक्ट का बना लीजिए, कीप इट ओपन, देन यू विल गेट द रिकॉग्निशन, so sometimes it is not worth to the effort to keep the resources closed if it can be of value to other people one might just as well as share it for free, aur aisa bhi nahi hai ki aapko koi cheez lagti hai cheez jaise journal of hamare agar aap if you are in sciences they are a journal of negative reporting, even the failure things, even the fail experiments must be reported, even the fail experiments must be reported, yeah, ये भी कंट्रीब्यूशन है कि ये बताना कि भैया ये मत करना, ये नहीं होगा, आप एफर्ट्स टाइम बचा रहे हो भाई लोगों का, दैट्स व्हाई जर्नल ऑफ नेगेटिव रिपोर्टिंग सारे स्ट्रीम्स में है, भाई ये मैंने किया और उसके बाद कुछ नहीं हुआ, दैट इज आल्सो योर कंट्रीब्यूशन माय डियर, आप बता रहे हो लोगों को, एडिसन ने क्या कहा था कि 99 फेलियर्स ही को मेरा क्रेडिट, उन 99 फेलियर्स को ही मेरा क्रेडिट जाता है 100 इन्वेंशन जो मैं कर रहा हूं, तो बाय दैट वे Academic alliances and possibility of increased opportunity for collaboration. Collaborations, जब तक आप ओपन अप नहीं होंगे, मैं पीजी कॉलेज डाक पत्थर में पढ़ा रहा हूँ, कहते होते मेरे जो है पत्थर जो है रेता बन गया और मुझे बगल वाले को पता नहीं कि ये भैया इतना पढ़ाता है, कैसे पता चले, कोलेबरेट कहाँ से होगा, कोई प्रखर जर्मनी से तो प्रोफेसर आएगा नहीं कि मुझे सपना हुआ डाक पत्थर में एक टीचर है, यू हैव टू बी ग्लोबल, कभी आपने सोचा कि कैसे पता चलेगा, अगर आपको लाइफ एक ही मिलनी है भाई, ऐसा तो नहीं यार अगली बार देखेंगे, ऐसा तो है नहीं, तो क्यों ना जब हम एक्सेल कर रहे हैं थोड़ा मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना मुझे, और ये ऐसा कोई जरूरी नहीं है साहब कि रिसर्च ही है, हर जी आप आपका पढ़ाने का दैट टीचिंग पेडागॉजी में भी यूनिक, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज ऑफ दे आर पेइंग ह्यूज इन यूएस एंड यूरोपियन कंट्रीज बट दे नीड द पीपल हु कैन वर्क ऑन द स्टूडेंट्स ऑन द टीचिंग पेडागॉजी ऑन द रिसर्च, दे आर हैविंग 75-25 रेशियो, उनकी जो हमारे यहाँ बोल जाता है आपको पढ़ाना है टीचिंग आपको कर रहे हैं, वहां बोलते हैं टीचिंग एंड रिसर्च 75% टीचिंग एंड 25% रिसर्च, और रिसर्च ड्राइवर में उल्टा भी होता है 75% रिसर्च एंड 25% टीचिंग,
जो कर रहे हैं, मैंने कहा ना आप कभी फुर्सत में बैठ के आवर्स में अपनी सैलरी कैलकुलेट कीजिएगा, जितना घंटा आप देते हैं